भाई इस वीडियो को पूरा देखने का, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना भाई। इस गांव में पानी की समस्या होती है भाई। ये लड़का पानी निकाल कर दिखाते हैं भाई, देखो कैसे, देखो भाई इस गांव में भाई पानी की समस्या होती है और अचानक से भाई देखो उसका पानी कितना खुश हो जाता है भाई पानी की उससे, देखो भाई। इसलिए भाई मेहनत करते रहना चाहिए भाई। देखो देखो भाई क्या क्या बनाएगा आगे। वीडियो में बने रहना, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना भाई। ओ भाई देखो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना भाई। देखो कितने खुश हो रहे हैं गाँव वाले पानी आने से। अपने लड़के को देख रहा है भाई, देखो देखो भाई इसकी आंखों में आंसू आ गए भाई, देखो।